अगर आपको रात को सोते वक्त बहुत ज़्यादा कफिंग हो रहा है, बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, तो फिर आप विक्स वेपो रब लीजिए और उसे अपने पैरों के तलुए में, अपने फीट के बॉटम में रब कर लीजिए और फिर आप मोजा पहन लीजिए, सॉक्स पहन लीजिए। इससे क्या होगा कि आपका कफिंग चाहे कितना ज़्यादा क्यों ना हो, सिर्फ 20 मिनट में वो ठीक हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा और आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचते रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।